कफ ज़्यादा है मेरे शरीर में, तो क्या करें कि इस जन्म में कभी आपका गला खराब नहीं होगा। क्या क्या बढ़िया बात। लौंग और छोटी इलायची दोनों को को भून लो तवे पे, हाँ। और उसका पाउडर बना लो और उसको और उसको चाट लो सुबह शाम, बस 2 ऐसी टाइम शहद लगा के ऐसी चाट लो, नहीं तो अगर नहीं तो शहद के साथ चाट लो। नहीं, ये तो आप ठीक कह रहे हैं, मैं इसको ट्राई करूंगा। ये लता मंगेशकर करती थी, आशा भोसले करती थी, सब बड़े बड़े गायक करते हैं। लोग कहते हैं आयुर्वेद गंभीर बीमारियों का इलाज नहीं कर सकता, लेकिन अगर पूरे भारत में कोई गंभीर बीमारी से परेशान है तो आयुर्वेद को ट्राई करने तो आ सकते हो ना, पंचकर्मा करा सकते हो, नुकसान तो कुछ होगा नहीं, लेकिन बॉडी हील कर गई तो जिंदगी आपकी बन जाएगी। और सभी प्रकार के हेल्थ इंश्योरेंस हमारे 120 सेंटरों पर चलते हैं।